सर हमें कब्ज हो गई है सर, कुछ उपाय बताइए। अरे टाइगर, तुम्हें कब्ज हो गई है? कब से हुई है, बताओ जरा। मैडम हुई तो बहुत पहले से, लेकिन बताने आज आ रहे हैं हम। पहले क्यों नहीं आते थे? शर्म आती थी क्या? हाँ मैडम, कोई उपाय बताइए, अब मैं सह नहीं पा रहा हूँ। ठीक है टाइगर, पेट दिखाओ जरा। और आवाज कैसी आती है जब तुम्हें प्रेशर लगती है? कैसी आएगी डॉक्टर? बुड़ूम बड़ाम धूम धूम भूम भूम सब आती है। नहीं टाइगर, मैं तुम्हारे पिछवाड़े की आवाज की बात नहीं कर रहा हूँ, तुम्हारी मुंह की आवाज की बात कर रही हूँ। मैम वो तो कुछ ऐसी निकलती है। ये तो बहुत बड़ी बात है। तुम्हें तो इनसे मिलना चाहिए, तुम्हें अच्छी उपाय देंगे। पेट रहता है जाम और कर रहे हो तोलने घोलने का काम। कब्ज है भैया। और मजाक उड़ा रहे हैं। मजाक नहीं उड़ा रहे हैं, बेहतर उपाय बता रहे हैं। यानी कब्ज, गैस, पेट फूलने से छुटकारा दिला रहे हैं। हाँ, ये लीजिए झंडू नित्यम आयुर्वेदिक गोली, इससे काम हो जाए टोटली।